ये 3 यूट्यूबर के ताकतवर ट्रैक्टर में से किसका ट्रैक्टर इस स्कूल बस को बाहर खींच सकता है, चलिए देखते हैं। नंबर 1 पे टेक्नो गेमर का अर्जुन ट्रैक्टर। नंबर 2 पे सौरव जोशी का न्यू हॉलैंड। नंबर 3 पे निशु भाई का स्वराज ट्रैक्टर। इसी बात पे निशु भाई के दोस्त लाइक सब्सक्राइब कर देना।